अरे मिस, आई लव यू। वो दरअसल अरे मैंने मिस, I आपको love बिना you। प्रपोज करे ही आपसे शादी कर लिया बिना था। प्रपोज अरे किए राहुल, आप शादी कर कहाँ ली हो? है। मुझे आपको कुछ बताना है। चलो मिस को पीछे से सरप्राइज देता हूँ। अच्छा बेटा, आप मेरे बोला साथ प्रैंक कर रहे हो। मेरे से रुको, prank अभी करता बताती हूँ। हूँ आपको। अरे बाप रे, मैडम तो बहुत अरे खूबसूरत है। यार, मिस तो सच में बहुत सुंदर एक है। किस चलो ले लेता मौके हूँ। का फायदा उठाकर जल्दी से एक पप्पी ले लेता हूँ। ओए जीजी की बच्ची कहाँ हो तुम? जल्दी से बाहर निकलो। अब ये ये घर आके मेरे बोला, नाम पर ये है, घर तो इसीलिए मेरा है। जल्दी से अपना बोरिया बिस्तर बांध कर निकलो यहाँ से। अबे साले, हंसने लगा। ये ले, तेरी हिम्मत कैसे हुए मेरी जीजी को घर से निकालने की? साले भिखारी के वीडियो अच्छा बच्चे, लगे तेरी तो इतनी लाइक मजाल। एंड चल सब्सक्राइब भाग करें। यहाँ से। एक तभी क्या हो सर में गया? चोट लगने से मुझे सब कुछ याद आ जाता।